अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। ये देखिए शुरू हो गया मेरा रोज़ का सुबह सुबह का रूटीन। तो अब बज रहे हैं 5:45। तो मैं आ गई किचन में, ये चिकन भीगने डाल दी और इधर है धुले हुए बर्तन रात के जो जमाना है मेरे को पूरा। और इधर मैं रात में मकरूनियाँ मंगा के रख ली थी बच्चे से, क्योंकि बच्चों को आज टिफ़िन में मकरूनियाँ होना बोले, तो इसीलिए मैं मकरूनियाँ बनाऊंगी। और उसके साथ साथ मैं दोशे भी बनाऊंगी। तो दोशे वो दोशों को यहाँ क्या बोलते हैं मेरे को तो नहीं मालूम, लेकिन केरला में तो आप ही पानी के दोशे बोलते हैं उसको। तो वो बनाना है। ये रात का मटन का सालन है, तो इसी के साथ वो बहुत मज़े के दिखते, इसीलिए बनाऊंगी मैं। तो ये चलिए ये पानी रख लेते हैं पहले मकरोनियों के लिए। तो मैं चूल्हे पे ये सेट कर लूँगी टाइमिंग। उसके बाद हम इधर देखिए ये रात का खाना है बचा हुआ, तो इसको रख देंगे बाजू, बाद में इसको बघारना है। और ये है दोशे के चावल जो रात को मैं 3 पानी से अच्छा साफ धो के फिर पानी डाल के रख दी थी, अच्छा भीग गए। अब इसको पीस लेंगे हम थोड़ी देर से, क्योंकि मेरे को नाश्ता भी बनाना है और बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बनाना है। तो पहले चिकन साफ़ कर लेंगे हम। तो देखिए चिकन में लेग पीस है, तो ये बच्चे नहीं खाते, तो मैं इसका चिकन अलग से गोश्त निकाल लूँगी ये लेग पीस का। तो चलिए पहले निकाल लेते हैं। ये देखिए ये भी मैं निकाल दी। तो अब इसको अच्छे से साफ़ धो लेते हैं पहले। धोने के बाद हम बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए ये चिकन साफ़ धो के ले ली, दही ले ली, ये 2 टमाटे मीडियम साइज़ के और मीडियम साइज़ की प्याज। तो ये देखिए इधर पानी पकने आ गया, ये अच्छा पक रहा है ये। अब मैं इसमें डाल दी थोड़ा सा तेल और डाल देंगे इसमें हम थोड़ा सा नमक यानी जितना ये सॉरी इसको मकरूनियों को जितना लगता है उतना डालेंगे, क्योंकि मसाले में अलग से उसका नमक डालेंगे। तो ये देखिए इसके अंदर मकरोनियाँ डालेंगे। तेल डालने से मकरोनियाँ चिपकते नहीं एक दूसरे को, खिले खिले अच्छे रहते। तो हम देखिए हम डाल दिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद तो इधर हम कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई में मकरोनियों का मसाला बना लेंगे। तो देखिए मैं इसमें 3 चमचे उतना तेल डाल दी, क्योंकि थोड़ा सा तेल अच्छा रहना इसमें। तो मैं इसमें तेल डाल दी। अब तेल गर्म होने के बाद हम डाल देंगे इसके अंदर प्याज। तो प्याज को इसके अंदर डाल के प्याज को भून लेंगे। तो ऐसे मकरोनियाँ बनाइए आप लोग मेरे तरीक़े से, बहुत मज़े के बनते। और बच्चे टिफ़िन में देंगे ना बहुत शौक़ से खाते ये, और घर में भी सब जने शौक़ से खाते, नाश्ते में भी बहुत अच्छे दिखते ये। तो ये देखिए मैं प्याज को अच्छे से भून ली। अब इसके अंदर डाल देंगे चिकन को भी अच्छे से भूनेंगे। इसमें डाल देंगे हम पहले नमक। तो मैं इसमें 1 चमचा नमक डाल रही हूँ। तो नमक आप अपने हिसाब से डालिए। ये देखिए मैं नमक डाल दूँगी इसको। नमक डाल के हम 1-2 मिनट अच्छा भून लेंगे, जब तक के चिकन का कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक। तो ये देखिए अच्छे से हो गया। अब इसमें डाल दी मैं 1 चमचा अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसको भी 1-2 मिनट अच्छा भून लेंगे। उसके बाद डालेंगे हम इसमें हल्दी पाउडर। तो ये देखिए आधा चमचा हल्दी पाउडर डाल दी मैं। इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें डालेंगे हम मिर्ची पाउडर। तो मैं इसमें डाल दूँगी 1.5 चमचा मिर्ची पाउडर। उसके बाद इसको भी भून के इसमें टमाटे डालेंगे। तो आप लोग बताइए आप लोगों को ये मेरी सुबह की रूटीन कैसी लग रही। सुबह के टाइम में कुछ जल्दी गड़बड़ में जैसी बनती वैसी रेसिपी हम बता रही हूँ मैं आप लोगों को। तो ये देखिए इसमें हम डाल दिए टमाटों को भी अच्छा मिक्स करेंगे। मिक्स करके इसको धीमी आंच पे पकने के लिए रख देंगे मूछ के। तो आप लोग जब तक मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लिए, और जो सब्सक्राइब कर लिए उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और जो नहीं करे वो जल्दी से कर लीजिए। तो ये देखिए इधर मकरोनियाँ बन नहीं गए, गल गए अच्छे से। तो ये देखिए ये अच्छे से गल गए और पूरे अलग अलग हो रहे। तो अब हम इसको निकाल लेंगे, एक छन्नी में छान के ठंडे पानी में डाल देंगे। ठंडे पानी में नहीं डालेंगे हम। ये देखिए ऊपर से हम इसको ठंडा पानी डाल देंगे। चलिए मेरे को फ़ोन आ रहा था, मैं कट कर दी। तो ये देखिए ये पानी डाल देंगे हम, ताकि मकरोनियाँ ठंडे होके अच्छे
खिले खिले रहना इसीलिए, नहीं तो गर्म पानी वैसे गर्म पानी में रखे ठंडा पानी ऊपर से नहीं डाले तो चिपक जाते हो। तो इधर देखिए टमाटे भी अच्छे से गल गए, इसको अच्छे से भूनेंगे हम, एक 5 मिनट अच्छा भून लेंगे। उसके बाद इसके अंदर डालेंगे दही। तो जब तक 5 मिनट तक वो भुने जाने तक हम ये चावल पीस लेंगे। तो ये देखिए ये मैं चावल डाल ले रही हूँ उसमें। ये चावल डाल के हम थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेंगे, पानी डाल के इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो इतना बारीक पीसना है हमको, पूरा कुछ भी इसमें दाने नहीं रहना, पूरा अच्छा पेस्ट बन जाना, वो थोड़ा चिगटपना भी आ जाना। ये देखिए कितना चिगट है ये। तो इसके बाद इसमें हम इस पानी डाल लेंगे। तो पानी इतना डालना है हमको कि ये ना तो गाढ़ा रहना ना तो पतला रहना, तो उसके हिसाब से मैं दिखाती हूँ आप लोगों को चमचे में लेके। तो मेरे को तो ऐसे बनाने आता, लेकिन मेरी बहन के पास बनाते ना केरला में, तो बहुत ज़बरदस्त बनते, वो अच्छे बनते। तो चलिए वो बना के रख दिए हम बैटर उसका। जब तक इसको भून लिए, अब इसमें डाल देंगे दही। दही कभी भी कौन से भी सालन में डालो या किसी भी चीज़ में डालो, आँच को पूरा लो कर देना, नहीं तो दही फट जाता। तो ये देखिए मैं आँच को पूरा लो कर दी। अब इसके अंदर हम इसको अच्छा भून लेंगे। मैं इसमें ज़्यादा कुछ भी मसाले नहीं डाल रही हूँ, इसलिए नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास फ़िलहाल मैजिक मसाला नहीं है, नहीं तो मैं हमेशा मैजिक मसाला डालती हूँ इसके अंदर। अब मैं इसके अंदर डाली थोड़ा सा गरम मसाला। तो वैसे भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। और खट्टे में बोले तो आप लोगों को अगर ज़्यादा खट्टा होना है तो नींबू डाल सकते हैं आप लोग, वरना नहीं डाल सकते। मैं ये दही थोड़ा खट्टा था इसलिए मैं नींबू नहीं डाल रही हूँ, नहीं तो मैं भी नींबू डालती हूँ कभी कभी। तो ये देखिए इसमें थोड़ी कोथिमीर भी डाल के मैं इसको अच्छा भून ली। तो पूरा दही का पानी सूख जाना, अच्छा भून लेना इसको। भूनने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे 2 गिलास पानी, क्योंकि अभी मकरोनियों को इसके साथ थोड़ा पकना रहता, तो इसके लिए बोल के हम इसमें 2 गिलास पानी डाल लेंगे। 2 गिलास पानी डाल के हम इसको पकने के लिए रख देंगे, जब तक कि मैं मेरी बेटी के लिए नाश्ता बना के दे देती हूँ। मैं आप लोगों को बाद में दिखाऊंगी डोसे मैं कैसा बना रही हूँ, क्योंकि मेरे को थोड़ा जल्दी है। ये देखिए इन्हों भी आके बैठ गए यहाँ पे, सब सुबह सुबह इन्हों भी बहुत सताते रहते मेरे को, इनको भूख लगते रहती खाने के लिए, फिर इनके साथ खेलना रहता, तो इसके लिए बोल के। तो ये देखिए ये कितना गाढ़ा है। अभी मैं इसमें पानी में कुछ भी नहीं मिलाई, जैसा निकाली वैसा बता रही हूँ आप लोगों को। अब इसके अंदर हम पानी मिला लेंगे, कुछ भी नहीं मिलाना इसमें, सिर्फ नमक और चावल। जो हम कड़क वाले दूसरे डोसे डालते ना उसमें मिलाने का रहता, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं मिलाना रहता, इसमें सिर्फ नमक और पानी डालना रहता बस। तो ये देखिए मैं और पानी डालूँगी इसमें, क्योंकि ये बहुत गाढ़ा है, इतने गाढ़े का नहीं बनता वो। तो ये देखिए नमक डाल रही हूँ, नमक भी आप अपने हिसाब से डाल लेना। तो ये 2 माप चावल थे डोसे के लिए, तो मैं इसमें 1 चमचा नमक डाल दी। तो मेरे हिसाब से ये बराबर है, नहीं तो आप चक्के देख के भी डाल ले सकते। खारे नहीं करना, थोड़ा कम रहा तो परवाह नहीं, लेकिन खारे हो गए तो अच्छे नहीं दिखता। तो ये देखिए इसका हिसाब कैसा हो गया, कितना पतला हो गया ये। तो अब ये बराबर है, ये देख रहे हैं आप। फिर बनाते बनाते भी मैं अगर बीच में थोड़ा सा घट हो गया तो मैं और थोड़ा पानी मिला लूँगी इसके अंदर। तो चलिए इसको रख देंगे। अब देख लेते हैं मकरोनियों को। तो ये देखिए पानी अच्छे से पक रहा, तो अब इसके अंदर डाल देंगे मकरोनियाँ डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए पूरे कैसे अलग अलग है, पूरे सारे एकदम अलग अलग हो रहे हैं, पूरे चिपक रहे नहीं, टूट रहे भी नहीं, लेकिन बाद में पूरा पकने के बाद टूटते थोड़े भी। तो ये देखिए ये भी अभी पूरे डालेंगे हम, फिर इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेरे को ऐसा दिख रहा जैसा कि कढ़ाई थोड़ा छोटी पड़ गई इसके लिए, तो आहिस्ता करके मिला लूँगी मैं, मिक्स कर लूँगी। आप लोगों को अगर ऐसा लगा, अगर मिक्स करने नहीं आया तो आप लोग दूसरे में ये टाइम पे निकाल के दूसरे में वो एडजस्ट कर ले सकते, कैसा भी करके। तो ये देखिए मकरोनियाँ बन के रेडी हो गए। मैं बन दी बच्ची को टिफ़िन, तो मैं उनको डोसे भी डाल के दे दी, 2-3 तो उन्होंने खा लिए। तो फिर मैं और दूसरे बच्चे के लिए नाश्ता बना रही हूँ। तो ये देखिए ये पहले तवा गरम कर लेंगे, उस पर लगाएंगे थोड़ा सा तेल, और उसके बाद डालेंगे हम ये बैटर। तो इतने मज़े के बनते ना वो सालन के साथ, तो मटन के सालन के साथ तो बहुत मज़े के दिखते। यहाँ के सालनों के साथ ये डोसे अच्छे नहीं दिखते मेरे को, लेकिन
वो जो मटन का सालन में बनाई ना वहाँ का केरला का, उसके साथ बहुत अच्छे दिखते। तो आप लोग एक बार बना के खा के देखिए, जैसा मैं बताया आप लोगों को वो हिसाब से। तो ये देखिए कितने अच्छे दोशे बन रहे। चलिए मैं आप लोगों को निकाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितने अच्छे से सॉफ्ट एकदम ज़बरदस्त बन के तैयार है। तो ये चलिए मैं निकाल लूँगी प्लेट में। तो इसके बाद फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ इंशाल्लाह।